गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। ये सेकंड डे है जयपुर का और अभी मेरी नींद खुल गई है बिकॉज जो मेरी रूम पार्टनर है वो काफ़ी खराटे काफ़ी स्नोरिंग कर रही है। लो आप सुनो, मैं आपको सुनाती हूँ। गुड मॉर्निंग। Get back on the road. Yeah, it's so गुड मॉर्निंग जयपुर। सो अगेन आई एम हैविंग अ lukewarm वाटर। ये भी उठ चुकी है बट अभी भी ये लेडी है यौन। गरम गरम पी क्या? गरम गरम पानी। तो आज का हमारा प्लान वैसे तो था वापस दिल्ली का, लेकिन अभी कुछ काम आ गया है तो मे बी हम लोग संडे को जाए। तो अभी हम लोग टिकट देख रहे हैं संडे के लिए। रुको ही ले लेते हैं। सो चलो पास से क्या करें, हम प्लास्टिक करते हैं मॉर्निंग में। ये हमारा नया रूटीन है। नया रूटीन है सुबह सुबह। इतने सारे तकिए लगाने के बाद ही हम लोग ब्रेकफास्ट के टाइम के लिए हम लोग हो चुका है। ब्रेकफास्ट करने जा रहे हैं रेस्टोरेंट में। ब्रश तो कर लिया। ये ये पराठा इतना कम क्यों लिया है? एक पीस सही ट्राई करना। हेड वाला भाई मेरे से बात नहीं कर रहा। क्या क्लीनिंग वाली की? सफाई करने वाली? तो बोला मैंने तो सिंक में बाल छोड़ देता तो साफ क्यों नहीं करता। पराठा किस चीज़ का? आलू का। तो मुझे आलू देखो गाइस, हमारी रूम क्लीनिंग, पूरी रूम क्लीनिंग हो चुकी है हमारी। पहले कैसा रूम था? हाँ तो हम लोग रेडी हो चुके हैं। अब हम लोग जा रहे हैं। ये भी रेडी हो गई है। आ जाओ। नाइस। नाइस। मास्क नीचे करो, कोविड नहीं है। हम लोग अच्छे भी लग रहे हैं यार। देखो इनका ब्लैक अंदर है, ग्रे ऊपर है, मेरा ग्रे अंदर है, ब्लैक दोनों का कॉम्बिनेशन अलग ही आ रहा है, डबल डबल ना। रिवर्स आ रहा है। हाँ तो हम लोग जा रहे हैं। इलेक्शन के लिए कैब आ गई है। चलो। यहाँ पे पूरी लाइटिंग की प्रॉब्लम हो रही है। जी
कभी भी चलो वीडियो ही सही। डे 2 डे 2 इन जयपुर। आई होप कि डे 2 से ज़्यादा एक्सटेंड ना हो। डे 3 में सीधा डिपार्च टुवर्ड कलीग। डे 3 में हम सीधे घर पहुंचे, घर पहुंचे हैं। सांस ले और सोए सीरियसली। और काम नहीं करना, थक चुके हो। ये नहीं कहेगा कोई मैडम एक दिन निकल गया, आपको एक्सटेंड कराना पड़ेगा। अरे यार चलो ठीक है। We will back soon, Mr. ऑफिस का ब्रांच है एसएमसी। लंच क्योंकि लंच में काफ़ी हमको टाइम हो गया। लंच उसने ऑर्डर कर दिया, सो जल्दी जल्दी जा रही हूँ मैं। इवनिंग हो गई यार, 5 बज गए। अब खा रही हूँ, सुबह से कुछ नहीं खाया, काम नहीं बिजी थे। हे फ्रेंड्स, हम लोग अभी होटल में हैं और हम लोग लंच टाइम पे के लिए आए हैं। और अभी आपको पता है टाइम हो रखा है 5:30, इसलिए होटल में हमें लंच बिल्कुल नहीं मिला। इनका टाइम ख़त्म हो गया था, तो हमने जोमेटो से ऑर्डर किया है। और क्या क्या ऑर्डर किया है मैं अभी आपको दिखाती हूँ। अच्छा मसाला मैगी मंगाई थी। इन्होंने ऑर्डर किया है, मैं तो अभी जस्ट आई हूँ और मैं फिर ये खा के फिर चली जाऊँगी। इनने पता नहीं क्या क्या ऑर्डर किया, मैं आपको दिखाती हूँ। मैगी, मैगी यहाँ से नहीं मिल रही थी होटल से? नहीं, अच्छा, ये किया है स्पेशल भाई, स्पेशल चॉकलेट टी ना। मुझे तो पता ही नहीं चॉकलेट टी का, मैंने तो कभी पिया नहीं चॉकलेट टी यार। मैंने पिया है वाली, और से थोड़ी सी थिक होती है वो। और मैंने और ये पनीर- किया है इन्होंने सैंडविच, सैंडविच। पनीर सैंडविच। और ये मेरे लिए, ये मैं खाऊंगी। तो ये आज हमारा पूरा आइटम है। इसके अंदर क्या क्या होगा? पनीर एंड वेजी बस। और भी तो कुछ होगा यार। पनीर है, प्याज है, वेजी है, और वो है सब शिमला मिर्च। और इसमें से लो फैट वो वाला भी है जो आपका तंदूरी वाला है। सैंडविच कैसा है? मस्त है। ठीक है। मैगी का प्लेन मंगवाई है, मसाला मैगी मंगवाई मसाला है? मैगी है। चलो प्लेन खाते हैं। वाला और चॉकलेट टी, ये जो इन्होंने मंगवाई है ये है चॉकलेट टी जोमेटो से। और ये स्पेशल आई थी कुल्हड़ में, ये तो कुल्हड़ में ही पिएगी। कुल्हड़ की चॉकलेट टी का तो मज़ा ही अलग है। फ्रेंड्स, हमारा लंच हो गया। लंच क्या, इवनिंग टाइम पे लंच हुआ है। अब 6 बज गए हैं। अब मैं दोबारा जा रही हूँ क्योंकि मुझे वहाँ से एक कंफर्मेशन चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट कंफर्मेशन बिफोर डिपार्ट टू दिल्ली। और दिल्ली कल जा रहे हैं और अभी ऑफिस का आज ख़त्म हो जाएगा। तो मैं अगेन जा रही हूँ। जो रूम पार्टनर है वो वॉशरूम में है, वो थोड़ा यहाँ रहेगी, बट मैं जा रही हूँ वापस। तो मिलते हैं आपको वहाँ से फ्री होने के बाद। बाय। चलो, ये आप ऑफिस के काम में नहीं आ सकते, आप सिर्फ होटल तक ही रहेंगे। लिफ्ट हो यार, फर्स्ट फ्लोर पे ही है तो क्या लिफ्ट है। मीटिंग ओवर है, मैं वापस जा रही हूँ रूम में। मैं थक गई हूँ आज पूरा दिन। आज दो बार अलग अलग टाइम में मीटिंग। डिनर तो छोड़ो, डिनर कैसे यार, अभी लंच मुझे समझ भी नहीं आ रहा डिनर क्या लंच क्या। आज बहुत चली हूँ, बहुत ज़्यादा। बहुत रूम में आई हूँ और फ्रेश होंगी भाई, सीरियसली थक चुकी हूँ। हेलो। हाय, आया था फिर टीवी Now एडजस्ट करने को ही आया है। अच्छा, टीवी जस्ट, कब का फोन किया था। अच्छा आई डन। बहुत ज़्यादा टायर्ड है, मॉर्निंग से इतना टायर्ड है ना, मैं आपको क्या बताऊँ। मतलब ऐसे लेट गए हैं बेड पे। सो यू विल मेक अ टी? I'll think about it. Oh, you think about it, but I need a cup of tea. Like I have many options. I need a cup of tea because I'm all tired. Since morning I had a one coffee, no, 2 coffee. हाँ लंच डिनर She's का तो पता ही making, ना क्या बना। she's making tea. हाय बेचारी अपना। Can you teach my friends how to make a tea? इसको फाड़ो उसको फाड़ो, पानी डालो और मिलाओ। मेरा मतलब है पैकेट फाड़ो। इसको फाड़ो, उसको फाड़ो, पानी मिलाओ, फिर उसको यूज करो, फेंक दो। मेरे शब्द नहीं है। इसको फाड़ो, उसको फाड़ो, किसके अगर शब्द मेरे हैं? फ्यूचर इन-लॉज देख रहे तो मैं संस्कारी हूँ। चलो बाय, मिलते हैं, सर का फोन आ रहा है।
टी आज पूरे दिन की इवनिंग टी, नहीं मॉर्निंग में भी पी थी, उसके बाद अब देखो ये गाने गा रही है फिर से इसका नाइस। कोई तो अलग कर ले यार, कुछ तो कर ले, सिखा दो, कुछ तो कर ले। सिखा दो। गाना गा गा के पका दिया। चलो चलो मितवा, डिनर का वेट कर रहे हैं यार, उसको बोलो अब कब लाएगा डिनर। आपने बोला था 9:30 बजे लेकर तो टाइम हो तो गया है। वो सिटी 10 में जो डिनर बोला था फिर से हाँ टाइम हो तो गया है, बल्कि 9:40 हो गए हैं। फीलिंग हंग्री। नीचे जाके खाएंगे क्या? हेलो, बताओ फिर चलने भी थे। चलो नीचे चले थे। ठीक चलो नीचे खा लो। जाओ बहन डिनर कर ले, हमने नीचे बोल दिया, पता चले हम लोग नीचे तो जा रहे हैं, वो लिफ्ट से ना लेके आ जाए। हाउ फन खाना। पिंपल्स तो छोड़ो, हाथ में इतनी गर्मी लगती है। पहले के जमाने में क्या होता था? डिनर कर लिया है और मैं अब जा रही हूँ रूम में और वॉक करूँगी भाई, फुल हो गया है। दवाई में भी तो वहाँ बेक कर रही है मेरा। लो आपके लिए। ये बहुत बिजी है फ़ोन पे, इसकी नई दुनिया स्टार्ट हुई है। That's so loud.